popularly known as Maulana Abul Kalam Azad, served as the first education minister of independent India from 1947 to 1958. Azad strongly advocated for the education of women, is responsible for shaping the present day education system of our country as the first IIT, IISc, School of Planning and Architecture, and University Grants Commission were established under his tenure. So we salute the great son of India who also gave his contribution in the independence, and a warm tribute today we will pay to him. And you have teachers, please come. Big hands for the first education minister of India who leads education as worldwide spread. The purpose of education is to create a national with an open. अब मैं आमंत्रित करती हूँ आलिया क्लास 8B की स्टूडेंट को, जो अपने विचार आज हमारे साथ इस शिक्षा दिवस पर साझा करेंगी. आलिया क्लास 8. Okay, education, I will accept your answer. Anybody from the senior? Wait.
डिसिप्लिन डिसिप्लिन ओके लर्निंग ओके यू आर समवन क्लोज व्हाट इज योर मेन रिस्पांसिबिलिटी ओके हां रिस्पेक्ट ओके डूइंग योर होमवर्क रेगुलरली That is the main sole responsibility of yours. Every day we are giving you some tasks on WhatsApp, on Google Classroom, in the live class, in the online class. How many of you fulfill that duty? How many of you fulfill that responsibility regularly? Only 20% or 30%. And if you are in the board class, somewhere 60%. Right? So every single student has something good in him or her. Maybe you could be a great writer. For that, you have to listen to your, or you have to write your paper in Hindi or English. Maybe you could be an innovator, come up with new iPhone or new medicine. But for that, what you have to do? You have to listen to your science teacher. Maybe you could be the Chief Justice of India also. But again, for that you have to pay attention to your teachers. No matter what you do with your life, education will play a vital role in it. You want to become a nurse, architect, lawyer, doctor, teacher, police officer, some official in the Navy or in the Air Force. You are going to need a good education for every single one of those careers. There is no excuse for neglecting your homework. Having bad attitude, talking back to your teachers, cutting class. Here, in our country, we write our own destiny. After the 12th or after 10th, obviously you are going for the competitive exam. And those competitive exams, they are going to play a vital role in shaping your future. So that's why, today, I'm calling on each of you to set your own goals for your education. Your goal can be really very simple. Like doing my homework regularly, spending some quality time with my friends, cutting social media time, cutting PUBG time, cutting Instagram time, like that. So in the end, I just wanted to say, education is a means to reach the goal of life and remove the regions of the darkness. Thank you so much. And now I invite our worthy senior teacher Mr. Rajiv Kumar Swami to please share the thoughts and views and also give the blessing for the day today. Thank you. Mr. Rajiv Kumar Swami, please. Suprabhat, ek baar phir se. Bachchon, aaj, yes, good morning. Aaj bachchon shiksha divas hai. शिक्षक दिवस भी हम मनाते हैं लेकिन आज हम शिक्षा दिवस मना रहे हैं कुछ बच्चे सोचते हैं शिक्षक दिवस तो 5 सितंबर को होता है आज है शिक्षा दिवस स्पेशल डे जिसके बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो मैं आप सभी बच्चों को और अपने तमाम साथियों को इंक्लूडिंग मी शिक्षा दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई देता हूँ शिक्षक दिवस और शिक्षा दिवस बच्चों ये दो दिन तो ऐसे हैं जो विद्यालय को विद्यार्थियों को और शिक्षकों को समर्पित है पूरी तरह से ये हम लोगों से सीधे सीधे जुड़े हुए हैं वैसे तो जब हम विद्यालय में नहीं होंगे पढ़ चुके होंगे या जीवन के दूसरे क्षेत्रों में पहुंच जाएंगे तब भी हमारे गुरुजन और हमारे शिक्षक हमें याद रहेंगे और शिक्षक दिवस और शिक्षा दिवस का महत्व हम तब भी जानेंगे लेकिन जब हम विद्यालय में हैं तो ये दिन हमारे लिए और महत्वपूर्ण हो जाते हैं ये दिन क्यों मनाया जाता है इस पर हमने बात की मौलाना अबुल कलाम आजाद ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं कम लिखी जाती है कुछ चेहरे ऐसे हैं कुछ हमारे नेता या स्वतंत्रता सेनानी ऐसे हैं जिनको हम अक्सर देखते हैं और पहचानते हैं लेकिन ये तस्वीर हम साल में एक बार इस तरह से मंच पर जरूर सम्मान के साथ लाते हैं बाकी दिनों में चर्चा कम रहती है लेकिन आज अगर आपने ध्यान से सुना हो तो बहुत बड़ा योगदान मौलाना अब्दुल कलाम आजाद का आजादी के बाद भारत के निर्माण में रहा लगभग बच्चों 10 वर्षों तक मौलाना अब्दुल कलाम आजाद भारत के शिक्षा मंत्री के रूप में उन्होंने अपनी सेवाएं दी तो आजादी के तुरंत बाद जो शुरू के 10 वर्ष थे वो बहुत महत्वपूर्ण थे देश के निर्माण में
तो शिक्षा मंत्री रहते हुए इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण काम किया। शुरुआत करना बहुत मुश्किल होता है बच्चों, आजादी के बाद हमारा देश बंद रहा था, उसमें नए नए इंस्टीट्यूशंस बनाने थे, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, स्कूल्स और एजुकेशन पॉलिसी, ये सब चीजें जो शुरुआत करने मुझे मुश्किल होता है, और उसी मुश्किल काम को मौलाना कलाम ने बहुत सही तरीके से, बहुत सही दिशा में उन्होंने उसको पूरा किया। तो इस महान सपूत को भारत रत्न, शिक्षाविद, एक राजनीतिज्ञ, एक स्वतंत्रता सेनानी और भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना कलाम को हम इस अवसर पर याद करते हैं, उनको अपने श्रद्धा सुमन। उसने बच्ची ने आलिया ने बताया और माधुरी मैम ने बताया बहुत सुंदर ढंग से, आलिया ने बहुत थोड़े शब्दों में बच्चों जो अपना स्पीच दिया था उसमें कई बातें उसने शामिल की थी, मैडम ने फिर उसको एक्सप्लेन किया। दरअसल शिक्षा का सीधा सा अर्थ यही है कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, या क्या उचित है क्या अनुचित है, इसका भेद शिक्षा हमें सिखाती है। शिक्षा शब्द बच्चों संस्कृत से, अगर इस शब्द की उत्पत्ति देखें तो शिक्ष धातु से ये शब्द बना है और इसका अर्थ है सीखना और सिखाना। इसी से फिर शिक्षा बना, इसी से शिक्षक बना, इसी से हिंदी में सीखना बना, शिष्य शब्द भी इसी से बना। जो सिखाता है वो शिक्षक है और जो सीखता है वो शिष्य है। तो हम जीवन भर इस सीखने और सिखाने की प्रक्रिया से जुड़े रहे, यही हमारे इस शिक्षा दिवस का अर्थ है। क्या सीखना है ये भी शिक्षा हमें सिखाएगी, क्या नहीं सीखना है या क्या चीजें हमें छोड़नी है ये भी शिक्षा से हमें जानने को मिलता है। आजीवन सीखना ये एक शिक्षक का पहला गुण होता है, एक विद्यार्थी का ये पहला गुण होता है। तो हम सबके जीवन में शिक्षा का बहुत महत्व है, इस पर हम अक्सर ही चर्चा करते रहते हैं। सीखना बच्चों कई तरह का हो सकता है, आप किताबों से सीखते हैं वो भी सीखना है, आप अपने दोस्तों से सीखते हैं वो भी शिक्षा है, आप अध्यापकों से, उनके आचरण से, उनके चरित्र से, उनकी बातचीत से, हर तरह से हम सीखते हैं और वो सभी सीखना शिक्षा में शामिल है। तो हम सब नई नई चीजें सीखें, नए नए कौशल सीखें, जीवन में उत्तरोत्तर प्रगति करते रहे। इसी तरह से एक बार पुनः मैं मौलाना कलाम को श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ और आप सब बच्चों को इस शिक्षा दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। आप अपने जीवन में उच्च शिक्षा ग्रहण करें, अच्छी सुंदर और सार्थक शिक्षा ग्रहण करें और एक आदर्श नागरिक इस भारतवर्ष के बने। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबको, हम सबको पुनः शिक्षा दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई। धन्यवाद। Thank you so much, sir. You really defined the meaning of education very well. Students, you might have seen an animal in a circus or in a zoo. So, what is the reason that is following all the rules and regulations? No doubt, they must not be put in circus and in zoo because their own wildlife is important for them. But you will see that they carry all the instructions given by the guide. Why? Education can transform the animals also. Okay, so if animals can be transformed through education, through instruction, so why not humans? And you are humans. Don't forget that. In spite of that, you never change. Once again, I congratulate all of you on this Education Day, and I also salute the great son of this country who manifested so many things in the Department of Education. Thank you and have a nice day.